Hi guys, welcome to my YouTube channel Nursing Hub. Today we will discuss about ear test and hearing test. So first test is whisper test. The whisper test is also called voice test. In this test, one ear is tested at a time. The untested ear is covered with palm of hand. Examiners stand 1 to 2 feet away from the patient. The examiner told a statement. The examiner is asked to repeat the statement. Normal hearing. When the person with normal hearing can repeat what examiner said. Hearing loss. When the patient is not able to respond the statement, that means the patient have hearing loss. विस्पर टेस्ट जिसे वॉइस टेस्ट भी बोलते हैं, इसमें एग्ज़ामिनर एक ईयर को एक टाइम पे टेस्ट करेगा और जो अनटेस्टेड ईयर होगा उसको पाम ऑफ द हैंड द्वारा कवर करने को बोलेगा पेशेंट को। एग्ज़ामिनर पेशेंट से 1 से 2 फीट की दूरी पे खड़ा रहेगा और वहाँ से वो कोई स्टेटमेंट बोलेगा। देन जाके एग्ज़ामिनर पेशेंट से उस स्टेटमेंट को रिपीट करने के लिए बोलेगा और यही प्रोसेस दूसरे ईयर में भी परफॉर्म की जाएगी। यानी कि जो दूसरा ईयर है उसको टेस्ट करने के लिए पहला ईयर को पाम ऑफ द हैंड द्वारा कवर करना पड़ेगा या क्लोज करना पड़ेगा और एग्ज़ामिनर पेशेंट से 1 से 2 फीट की दूरी पे खड़ा रहेगा और वहाँ से कोई स्टेटमेंट बोलेगा। देन जाके एग्ज़ामिनर पेशेंट से उस स्टेटमेंट को रिपीट करने के लिए बोलेगा। एग्ज़ामिनर पेशेंट से स्टेटमेंट को रिपीट करने के लिए बोलेगा। अगर पेशेंट उस स्टेटमेंट को रिपीट करता है दैट मीन्स पेशेंट हैव नॉर्मल हियरिंग एंड अगर पेशेंट उस स्टेटमेंट को रिपीट करने में अनेबल है यानी कि वो इस स्टेटमेंट को रिपीट नहीं कर पा रहा है दैट मीन्स patient have some hearing problem and hearing loss. Now we will proceed toward next test, that is voice test. In voice test, a ticking watch is used to test for high frequency sound. The examiner hold the ticking watch about 5 inches from ear. Ask the patient for ticking is heard. Normal hearing. When ticking is heard by patient, that means the hearing is normal. Hearing loss. When the ticking is not heard by patient, that means the patient have some hearing problem and hearing loss. वॉच टेस्ट। सो वॉच टेस्ट में टिकिंग वॉच का यूज किया जाता है टू टेस्ट हाई फ्रीक्वेंसी साउंड और एग्ज़ामिनर टिकिंग वॉच को ईयर से 5 इंच की दूरी पे होल्ड करके रखता है एंड क्लाइंट से पूछता है कि तुम्हें टिकिंग साउंड सुनाई दे रही है। सो अगर पेशेंट को या क्लाइंट को टिकिंग साउंड सुनाई दे रही है दैट मीन्स पेशेंट हैव नॉर्मल हियरिंग एंड अगर पेशेंट को टिकिंग साउंड नहीं सुनाई दे रही है दैट मीन्स पेशेंट हैव some hearing problem and hearing loss.